देखो कितने रेन हो रही है, देखो है ना। क्या करते हो रात में, बिल्कुल मत जाओ वॉकिंग करने, है ना। हाँ, इतनी जोर की बारिश हो रही है यार, देख सुबह के जैसे दिख रही है। और है ना कोई साइकिल चला मत ले, हमारा दावा है यार। मैं ऐसे नहीं बोलते, बारिश है उसके लिए साइकिलिंग नहीं करना, क्योंकि फिसल जाएगी उससे और फिसल जाएंगे और उनको चोट लग जाएगी। तो लग गई। हाँ बिल्कुल सही कहा। अभी तो इसके लिए देखो अब कितना दिख रहा है, क्या दिख रहा है। तो आपके घर में भी ऐसा होगा ना। हाँ तो लाइक करें इस वीडियो को, घंटी बजा दें और सब्सक्राइब करें।